गाइस, आई होप यू आर फाइन। तो गाइस, आज के इस वीडियो में आप लोग कुछ न्यू डिज़ाइन सिखाऊंगी जो कि है कार के 2022 अमेजिंग स्टाइल, कलर, यूनिक स्टाइल्स। इसके अंदर ऑल कार्स होंगी, हर कंपनी की कार होगी, लाइक फरारी, लैम्बोर्गिनी और भी जो होती हैं कार्स के डिज़ाइंस। कलर भी उसके यूनिक होंगे, कुछ के लाइट होंगे, कुछ के डार्क होंगे। इसके लैम्बोर्गिनी भी आएगी, फरारी भी होगी कार, ऑल यूनिक डिज़ाइंस की होगी। अभी आप लोग देख सकते हैं यूनिक डिज़ाइन है इसका फ्रंट से, एंड ये रेड कलर के अंदर फुल डार्क रेड। ये भी आप देख सकते हैं इसका मतलब कि जहाँ पे इसकी लाइट होती है इसका कलर। ये भी आप लोग देखिए फुल यूनिक स्टाइल के अंदर है ये वाली कार, एंड इसका आगे वाला शेप भी बहुत प्यारा है। ये भी आप देख सकते हैं थोड़ी सी गोल शेप के अंदर है ये वाली कार। एंड नाउ गाइस, इट्स कॉल्ड लैम्बोर्गिनी। तो गाइस आगे सारी वीडियो के अंदर आपको लैम्बोर्गिनी दिखाई देंगे और थोड़ी सी रोबोट्स कार भी दिखाई देंगी आपको, लाइक जो कार भी बन जाती हैं, रोबोट कार भी बन जाती हैं। ये आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं येलो कलर की लैम्बोर्गिनी है जिसके डोर्स ओपन होते हैं ना। ये ग्रे कलर की लैम्बोर्गिनी है जिसके टायर फुल ब्लैक है। ये देख सकते हैं गाइस, ये फुल गोल्डन कलर के अंदर लैम्बोर्गिनी है, इसके जो टायर्स है वो ब्लैक है। गाइस ये मुझे बहुत अमेजिंग लैम्बोर्गिनी लगी जो कि इंशाल्लाह मैं भी ज़रूर लूँगी। ये देख सकते हैं ग्रीन कलर भी है, ब्लू कलर भी है, एंड ये मुझे बहुत अमेजिंग लगी इसके अंदर बिकॉज ऑरेंज कलर फुल इसका यूनिक लुक दे रहा है। ये देख सकते कितनी लंबी लैम्बोर्गिनी है, इसके कितनी सीट्स होंगी। ये देख सकते हैं ओपन लैम्बोर्गिनी है जिसका ऊपर से जो कवर है वो नहीं है। तो गाइस ये देख सकते हैं गोल्डन और वाइट लैम्बोर्गिनी। आई लव दिस कार, इतनी अमेजिंग है कार। वो भी ये भी देख सकते हैं, ये भी वैसी ही कार है। वो वाली उन्होंने बैक साइड दिखाई, आगे वाली फ्रंट साइड। ये थोड़ी सी लॉन्ग कार है, इसके स्टाइल भी डिफरेंट है फुल। गाइस ये देख सकते हैं ये फुल जो कार है इसका स्टाइल डिफरेंट है। ये देख सकते हैं गाइस इसके जो व्हील्स हैं वो भी डिफरेंट है, एंड एवरीथिंग इज डिफरेंट। ये देख सकते हैं गाइस अमेजिंग है, लॉन्ग कार है। ये देख सकते हैं गाइस ये फरारी कार है, ये जो आप देख रहे हैं अभी। ये भी आप देख सकते हैं कितने अमेजिंग इसके टायर्स हैं, एंड इसका लुक आप लोग देख सकते हैं बहुत अमेजिंग लगेगा आपको। गाइस ना ये देख सकते हैं ये रेड कलर के अंदर है। ये देख सकते हैं गाइस लैम्बोर्गिनी बहुत मतलब कि चेंज डिजाइन के अंदर है, कलर्स के अंदर है। ये भी देख सकते हैं अमेजिंग लैम्बोर्गिनी है जो कि है लॉन्ग के अंदर। ये भी आप देख सकते हैं गाइस कितने न्यू स्टाइल्स हैं। आगे देख सकते हैं इसके जो टायर्स हैं वो भी ऑरेंज कलर के अंदर है। ये देख सकते हैं रेड कलर के अंदर इसका स्टाइल है, एंड रेड एंड ब्लैक इसके अंदर इन्होंने मिक्स किया हुआ है। ये भी देख सकते हैं इसके अंदर भी ग्रीन और ब्लैक है, बस कलर का डिफरेंस था, उसके अंदर ग्रीन था, इसके अंदर रेड है। ये देख सकते हैं ये फुल पर्पल कलर की है। ये टू फरारी कार्स हैं, देख सकते हैं कितने टू कलर्स के अंदर ना। गाइस ये देख सकते हैं ये रोबोट कार है जो कि मैं आपको दिखाने वाली थी। ये देख सकते हैं कार रोबोट कार, एंड नाउ ये वाइट कलर के अंदर भी है। देख सकते हैं आप लोग कैसे इसका स्ट्रक्चर है डिफरेंट फुल। ये भी देख सकते हैं आप लोग फरारी से कार। अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हुई है तो इसका लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस आवर वीडियो।